एक बार की बात है, एक घने जंगल में एक चील अपने घोंसले में रहती थी। वह बहुत शक्तिशाली और बुद्धिमान थी। एक दिन उसने देखा कि छोटा पक्षी पेड़ से गिर गया है। चील ने उसे उठाया और अपने घोंसले में ले जाकर उसकी देखभाल की। कुछ दिनों बाद वह पक्षी उड़ने लायक बन गया। चील ने उसे उड़ना सिखाया और कहा, कभी किसी को कमजोर मत समझना। छोटा पक्षी आकाश में उड़ गया और चील गर्व से मुस्कुराई। उस दिन से जंगल में सब उसे दयालु चील कहने लगे।